नमस्कार, आप सब देख रहे हो जलको मीडिया। डीडवाना पुलिस द्वारा तेज आवाज में डीजे साउंड बजाने वाले के विरुद्ध प्रभावी कार्रवाई। 2 डीजे साउंड लगे हुए पिकअप वाहन धारा 207 के तहत किए जब्त। डीडवाना शहर में पुलिस के द्वारा प्रभावी कार्रवाई। कुछ दिन पहले ही कलेक्टर महोदय ने तेज़ आवाज़ पर पाबंद लगाया था, लेकिन डीजे वालों के मन माने के आगे कुछ नहीं चला। तो आज इसी प्रकार दोनों डीजों को जब्त किया गया पुलिस द्वारा।